इस बदलते मौसम में जिन लोगों को खांसी, नज़ला, जुकाम, गले में खराश की समस्या रहती है तो आपको ज़रूरत है स्टैंडर्ड ज़ीरो कफ सिरप की। इसमें है मुलेठी, बनफशा, लौंग, गोज़ाबान और अदरक, जो आपके सीने पर जमे हुए बलगम को निकालकर खांसी, नज़ले और जुकाम में लाभ पहुंचाता है। इसके लिए आप हमारे एक्सपर्ट से परामर्श के लिए कॉल करें। थैंक यू।